लॉबी में खड़ा होके अपनी थोड़ी टशनबाजी कर रहा था और मुजरा तो नहीं कर रहा था, लेकिन मज़ा आ रहा था। ऐसे ही लॉबी में खड़ा हुआ था और मेरे को पता चलता है कि जो मैंने आपको वीडियो बताई थी फ्री डायमंड वाली, वो 3 बंदों ने देखा भाई। ये मिले प्राउड ऑफ वाली बात है और ये चीज़ एकदम रियल है। और अगर आपने नहीं देखी तो वो वाली वीडियो जाके देखो, वो एकदम वीडियो रियल है। अगर आप टॉप करते हो केवल प्ले पॉइंट्स होंगे तो उधर से आके आप रिडीम करके, मेरे को पता है कि उसमें कम रिडीम मतलब मिल रहे हैं, लेकिन वो वर्किंग चीज़ है भाई। मैंने बता दिया बस, वो वर्किंग चीज़ है। जब उसमें प्ले पॉइंट ज़्यादा देने पड़ रहे हैं और वो कम मिल रहा है, लेकिन वर्किंग चीज़ तो है यार भाई। मैंने दूसरे यूट्यूबर की तरह भाई कोई विंजो ना कुछ प्रमोट नहीं करा, ना मैं करूँगा, क्योंकि मैंने भी कर रखा है काफ़ी बार। मैंने भी काफ़ी बार कर रहा है और नहीं हुआ, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। और चलो बातें बहुत हो गई, 1 मिनट 15 मिनट हो, 1 मिनट को 16 सेकंड हो चुके हैं, 17-18। तो आज हम खेलेंगे CS BR में। आओ चलो। अबे अबे भाई सॉरी लून वॉल्फ खेलेंगे भाई आज हम। चलो चलो इस बंदे को देखते हैं अब इसका हाल क्या करेंगे। चलो क्यों तुम असली खाया गली में, क्यों आग लगा शादी में, शरीफ गुंडे आदि बंदे नहीं, क्यों तुम आग लगाओ शादी में, अपन भर जानी माथे पे, क्यों माथे पे दर जाएंगे तेरे हाथ दगाओ ने नींद ना कर जाएंगे। What the fuck guys, मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं करूँगा ना जिससे डायमंड नहीं मिलते हैं, और ये मेरा वादा रहने वाला है जिंदगी भर मैं मरते दम। मैं कहूँगा कि मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं करूँगा, और भाई मेरी ऑडियंस को मैं कभी भी टॉप अप करने नहीं दूंगा। अगर आप टॉप अप वाले तो मेरी वीडियो को अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो। भाई ये बंदा टीम अप कर रहा है भाई, टीम अप कर रहा है, टीम अप। न्यू प्लेयर है, ओल्ड प्लेयर है? न्यू प्लेयर है भाई, ओल्ड प्लेयर है मेरे ख्याल से। टीम अप कर रहा है भाई, क्या हाल भाई, क्या आप चिक बोलेगे वीडियो? अबे ये क्या हुआ, किसकी विक्ट्री हुई? लेकिन मेरी विक्ट्री हुई। ओ भाई कोई बात नहीं, बंदा टीम अप कर रहा था। और भाई देखो मैं आज से थोड़े दिन पहले ही करता था टॉप अप, और मतलब हालात ऐसे आ गए हमारे पर कि मुझे पता चला कि टॉप अप कितने लोगों का घर खराब कर सकता है। मुझे पता था कि टॉप अप कितने बंदों का घर खराब कर सकता है, मैंने कहा नहीं। टॉप अप बहुत ज़्यादा बंदों का घर खराब कर सकता है, ये भाई अपने याद रखना। टॉप अप कभी मत करना मेरे भाई।
क्योंकि टॉप अप ना भाई काफी बंदों के घर खराब कर सकता है। अगर ये बंदा तो टीम अप कर रहा था लेकिन मैंने इसको मार दिया। ओ सॉरी यार, सॉरी ब्रो यार, मैंने गलती से यार मैंने क्या यार फायर बटन पे क्लिक हो गया। और भाई आपको मैं वन टैप मारने की ट्रिक बताने वाला हूँ इतनी तगड़ी कि देखो भाई, आपको क्राउच बटन को छोटा कर देना है। इस वीडियो में कितने मिस करूँगा भाई कवर, मैंने बहुत सारे मिथ कवर कर दिए भाई, मैंने बहुत सारे मिथ कवर कर दिए। अभी के टाइम में मैंने भाई बहुत सारे मिथ कर दिए हैं। मतलब मैंने टॉप अप की चीज एकदम रियल बताई। मेरे को गर्व है कि मैंने किसी यूट्यूबर की तरह विंजो को प्रमोट नहीं करा। और विंजो से उन्हीं को स्पेशल लाइफ मिलती है, हमें तो आज तक नहीं मिली भाई, कसम। ये भाई सबके साथ हुआ है। विंजो तो हमारी जान थी है एक टाइम पे, तब हमें पता चला था लोकेश गेमर से, लेकिन लोकेश गेमर भी धोखा देगा हमें तो लगा नहीं था लोकेश गेमर हमारे साथ ऐसा करेंगे। और भाई किसी को भी अपनी आईडी मत देना, मेरे साथ भी स्कैम हुआ तो मेरी आईडी को दिखाता हूँ मैं आपको। जिस आईडी का स्कैम हुआ तो वो भी मेरे साथ से, ये नहीं है मेरी, कहाँ है ये देखो, ये है मेरी आईडी, 2 साल पुरानी आईडी। ये देखो इतने एक बार रेक गई है ये आईडी। और इस आईडी में ऐसे बंडल थे, इमोट भी अच्छे खासे थे। और ये तो मैंने ऐसे ये तो नहीं रखा था यहाँ पर शायद से। ये देखो गोल्ड एक की थी। ये सब नॉर्मल बंदे की बात नहीं हो तो मेरी जान। हाँ तो इतना ही सोचते हुए हमने शुरू करा वापस से लूल बॉल, ये। और इस बारी हम ओनली 1 टैप मारेंगे और 1 टैप के अलावा कुछ नहीं मारेंगे। और इसीलिए हमने वुड पैकर और ये उठा लिए कितना ब्राह्मण। अबे यार आगे बंदा नहीं है यार, मजा कैसे आएगा यार, मजा कैसे आएगा यार। देखो बंदे ही नहीं आते मेरे ग्रुप में। देखो भाई इतना प्रो बंदा हूँ मैं। और आज की वीडियो में इतना ही नहीं। अगर आपको फ्री डायमंड की दूसरी ट्रिक भी जाननी है, या दूसरी ट्रिक तो कोई है ही नहीं, हाँ तो दूसरी ट्रिक भी मैं इसी वीडियो में बताऊंगा। चलो इतने दिनों बाद आए हो मेरे घर पे। और कुछ नहीं, बस ऐसे ही। बस मेरे भाई अपने कितने रुपए का टॉपअप कर रहा है आज तक, वही बस 25-30 हज़ार लगाए हैं अपनी आईडी में और अभी रो रहे हैं। बूम माय गॉड, जो अभी सीजन बनाया तो निकाला। अरे हाँ निकाल लिया यार। और ज़्यादा नहीं करते यार हम टॉपअप। अरे आपकी आवाज़ कैसे चेंज हो गई? अरे वो जुबा कैसे दिखा रहे थे यार हम भाई। अरे भाई एक चीज़ मांगूंगा तो पूरी करोगे? हाँ भाई बोलो तो खाओ माँ कसम। अरे तू बोलना यार। ए भाई अरे मुझको 5 लाख रुपया का रिडीम कोड दो ना यार। जहर खाने का पैसा नहीं, तू जा रहे
मैं रो रहा हूँ। देखो मेरे को रोक के आना। आज की वीडियो में इतना ही। मैंने दूसरा ट्रिक भी बता दी। भीख मांगना पड़ेगा भाई। ये ऐसे दूसरा ट्रिक तो भाई कोई ऐप का है ही नहीं भाई। क्या तो पैसा तो बिल्कुल मत खर्च करो यार इसी गेम पे, ऐसे ही खेलो। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं बाद।